उन्होंने नून में जो कॉइन कॉइन नहीं बोलेंगे, जो वो अपने डॉग का पिक रिलीज करने वाले थे और लोगों ने मान लिया कि वो अपन कोई कोई का डॉग कॉइन को या एक कॉइन को प्रमोट करने वाले। जैसे ही उसने अपने डॉग का फोटो पोस्ट किया और उसका नाम रिवील किया, तो ब्रोकली नाम से एक कॉइन बाहर निकल के आया जो जिसमें सबसे ज़्यादा बाइंग दिख रही थी लोगों को, जो था सोलाना के इकोसिस्टम पे, जिसका नाम था ब्रोकली द गैंगस्टर, जो आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो। लेकिन ये अकेला एक कॉइन नहीं है, ठीक है। एम ई एक्स एक्सचेंज पे एक और कॉइन लॉन्च हुआ जो ब्रोकली नाम से, लेकिन उसका निकनेम निकनेम नहीं बोल सकते, उसके नीचे लिखा था कि सीजीज डॉग, ठीक है। तो वो खुद भी 1300 के प्रॉफिट पे चल रहा है। लॉन्च हुआ 400 पे, तो अभी लॉन्च अभी अभी कहाँ पे चल रहा है वो, 0.09 पे पहुंचे है वो, ठीक है। तो मतलब सेलिब्रिटीज कॉइन्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं, क्रिप्टो मार्केट को मैनिपुलेट करते हैं, जैसे कि इलॉन मस्क कर रहा है, नाम बदल बदल के ट्रम्प कर रहा है, उसका कॉइन उसके कॉइन को प्रमोट करके, उसका कॉइन है ही नहीं वो। और मेलिना उसकी वाइफ, उसका नाम भी डाल दिया तो आ गया, ठीक है। तो ऐसे सेलिब्रिटीज मैनिपुलेट करते हैं, इन पे ध्यान रखा करो। उनके ट्विटर अकाउंट को देखो, इंस्टाग्राम अकाउंट को देखो, जहाँ पे वो लोग ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, जहाँ पे ज़्यादा पोस्ट करते हैं, वो अकाउंट पे आपको ध्यान रखना चाहिए। और खास करके इंडिकेटर्स को, जैसे कि अच्छे वाले इन्फ्लुएंस को फॉलो कर लो, वो सबसे पहले बता देते हैं, ठीक है। तो हम लोग को देखना है ये कि ये देखो, इसका बॉटम देखो, और ये बहुत खराब बॉटम है, ठीक है। रुको, मैं लाइव चैट पे जाते हैं, हम लोग लाइव चैट पे देखते हैं कि इसकी हालत क्या थी। अगर चाहते हो अभी भी बाय कर सकते हो, लेकिन वो खुद के रिस्क पे बाय करना, मैं खुद रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो, देखो 6 आवर्स को देखो, इसका बाइंग क्या था देखो, 3.3 नहीं, 3000, 3000 का उसका बाइंग चल रहा है ब्रो, 3000 का बाइंग, बहुत बड़ा है, ठीक है। हम लोग इसको पूरा ओपन करते हैं, कहाँ से उठा था ये देखना पड़ेगा ना। ये देख रहे हो क्या प्राइस था इसका, 0.0001 का था, चल चल के कहा गया सीधा 3 पे आ गया, 1 से सीधा 3 पे आ गया, ठीक है। टू टू टाइम्स डबल बोल सकते हैं हम लोग, 2 टाइम्स नहीं, 200 टाइम्स, 2000 टाइम ब्रो, नॉट दी 200, 2000 टाइम। तो ये आप लोग को ध्यान रखना चाहिए, क्या पता ये आगे भी बढ़ेगा कि नहीं। जो रेड कैंडल तो आ ही गई थी, लेकिन ये फिर से ऊपर ही जा रहा है। मुझे लगता है इसका स्टॉप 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 किस पे खत्म होगा, शायद 1 पे जाके, 0.001 पे जाके रुक सकता है, ठीक है। तो अगर बाय करना चाहते हो तो कर लो, खुद के खुद के रिस्क पे बाय करना, मैं कोई रिकमेंड कर नहीं रहा हूँ, ठीक है। मैंने खुद ने बाय किया है, लेकिन मैंने एक्सचेंज पे बाय किया है, क्योंकि सोलाना इकोसिस्टम पे ये दिखा नहीं रहा था, ठीक है। मैं इतना अच्छा ट्रेडर भी नहीं हूँ क्योंकि इतना टाइम वेस्ट करे कि ढूंढो कौन ये वो सब। मैंने भी इसे एक सीसी के पोस्ट से और अच्छे से रिसर्च किया, गूगल किया, मैंने तो फिलहाल गूगल किया, कॉइन गीको पे गया, और जहाँ कॉइन मार्केट कैप पे अलग था, कॉइन गीको पे अलग था, और सोलाना एक्सचेंज ये दिखा नहीं रही, इस पे अलाउ नहीं कर रही कि आप ट्रेड करो, ठीक है। तो एम एक्सचेंज वाला ट्रेड कर सकते हो, कर लो, ठीक है। इसका प्राइस शायद 0.01 पे चला जाएगा, अभी ये 0.07 पे चला रहा है, ठीक है। तो 1 पे भी जा सकते हैं, 0.01 पे भी जा सकते हैं, तो बाय करो।